आज हम मौजूद हैं विधानसभा में और हमारे साथ हैं सपा से R.K. वर्मा जी, जो कि उप सचेतक भी हैं। आपने आज सदन में भी बातें रखी कोडेन सिरप को लेके, कफ सिरप के मामले में। तो सबसे बड़ी बात यहाँ पर ये आई कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ये बोला कि इस पूरे कफ सिरप मामले में मौतें नहीं हुई हैं, लेकिन ऐसा बोला जा रहा है कि मौतें हुई हैं। आपने कभी पूछा कि जितने भी सैंपल अभी तक कलेक्ट किए गए हैं उनकी जांच क्या, जांच की लेबोरेटरी की रिपोर्ट आई क्या, या जो बीमार व्यक्ति, जो दमे का रोगी था, जो सांस का रोगी था, जिसने कोडीन कफ सिरप पिया या बच्चे पिए, उसकी मौत हुई, तो आपने पोस्टमार्टम कराया क्या, क्या उनका विसरा रिजर्व किया गया क्या? आपने कुछ नहीं किया। चूँकि यह अवैध कारोबार चल रहा था, किसी को जानकारी नहीं थी। डॉक्टर अपने प्रिस्क्रिप्शन पर अगर लिखा और मरीज के परिजन लेकर के आए, उसके बाद उसकी मौत होती है, तो डॉक्टर भी ये जानता है कि बीमारी से मौत हुई और परिजन भी जानते हैं कि बीमारी से मौत हुई, इसलिए कोई शोर शराबा हंगामा नहीं हुआ। लेकिन सरकार पहले तो बताए, ये मामला 2022 से चल रहा, 22 से अब तक कितनी जांच रिपोर्ट सामने आई है? आप लोग पूछिए ना, पत्रकारों को कभी उन्होंने बताया कि फला लैब की रिपोर्ट में ये मामला आया है? अब ये तमिलनाडु का उदाहरण तो हर कोई दे रहा है कि वहाँ पर जो है डायथिल ग्लाइकोलेट पाया गया, जिससे जो है मरीजों की जान गई। उत्तर प्रदेश में न्यू फेंसिडिल सिरप में क्या पाया गया, कितनी मात्रा में पाया गया? और दूसरी चीज़ जो है, हमने जो बात कही कि ये कारोबार इस तरीके से चल रहा था, अभी विधानसभा में मैंने इस बात को बोला कि जो डमी फर्म लोगों ने बनाई, डमी फर्म इस तरीके से बनाई कि एक फर्म का नाम मान लीजिए कि प्रयागराज में है जी राम जी इंटरप्राइजेज, जी राम जी इंटरप्राइजेज। अब रांची से निकाला गया कि जी राम जी इंटरप्राइजेज ने 10 लाख कप सिरप खरीदे हैं। अब वहां पर जो ड्रग इंस्पेक्टर है जी राम जी इंटरप्राइजेज प्रयागराज को खोजने जब पहुंचा, तो वहां पर देखा, वहां तो जी राम जी इंटरप्राइजेज नहीं है, वहां रामराज पकौड़ा तलते खड़ा था। तो आप समझ सकते हैं कि इस तरीके का घोटाला हुआ है। सरकार उन पर कार्रवाई करे कि ये फर्जी रजिस्ट्रेशन कैसे किए गए, उनका परीक्षण क्यों नहीं किया गया। और जो पहली बात मैंने कही कि एबोट फार्मा से शैली ट्रेडर्स ने 10 करोड़ बोतल एक साथ ऑर्डर किया और पूरा माल आया और बनारस में डंप हुआ। 10 करोड़ बोतल की कीमत आप समझते हैं 2000 करोड़। और 2000 करोड़ का जो ट्रांजैक्शन हो रहा, जो लेन देन हो रहा, कैसे हो रहा? सरकार ने अपनी एजेंसियों से कोई जांच करवाई क्या? तो निश्चित रूप से सरकार अपने माफियाओं को बचा रही, क्योंकि वो चुनाव में उनको खर्चे देते हैं। नहीं तो जिस पूरे मामले में जो भी अभी बहुत दिनों से ये मामला चल रहा है, तो सबसे पहले तो ये बात आई थी कि जो तमिलनाडु है वहाँ पर एक उसके पैकेजिंग में कुछ ज़्यादा मिलावट की वजह से वहाँ पे मौतें हुई। मैं कह रहा हूँ कोई मिलावट ना हो, कोई मिलावट ना हो। अगर कोडीन 10 mg कोडीन ही उसमें है, तब भी उसका जो व्यापार करने का तरीका था, उसके लिए कानून है कि डॉक्टर के प्रेस्क्रिप्शन पर ही आप बेचोगे। किसको दिया उसका रिकॉर्ड आपको 3 साल मेंटेन करके रखना है। अगर ये अवैध नहीं था, तो मैंने जो बताया कि जी राम जी इंटरप्राइजेज की जो खबर ली गई, तो वहाँ पर रामराज पकौड़ा तलते नजर आ रहे हैं। तो ये फ्रॉड जो 300 कंपनियों के नाम पर किया गया, ये क्यों किया गया? सरकार इसकी जवाबदारी क्यों नहीं करती? उन्होंने अपने FSDA के कितने लोगों को बर्खास्त किया, कितने लोगों को सस्पेंड किया? उनकी पुलिस ने क्या क्या काम किया? उनकी जो फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट है उसने क्या किया? किसी ने कुछ नहीं किया। एक गरीब आम आदमी के खाते में अगर 5 लाख रुपए चले जाए, तो अगले दिन इनकम टैक्स डिपार्टमेंट उस पर नोटिस दे देता है। और किसी ने अचानक 7-7 करोड़ रुपया इनकम टैक्स भर दिया और 2-2 हजार करोड़ का एक बार में माल खरीद रहा है। आप उस पर नजर नहीं रख सकते, उसकी मॉनिटरिंग नहीं कर सकते कि ये व्यापार वैध हो रहा है कि अवैध हो रहा है। तो सरकार इसलिए बचा रही कि ये सब कोडीन माफिया, जो कोडीन भैया लोग हैं, ये सरकार के लोग हैं, सरकार उन्हें बचा रही है। इस पूरे मामले में MY फैक्टर अब कितना यहाँ पे हावी होने ये MY फैक्टर केवल अपने कोडीन भाइयों को जो है बचाने के लिए सरकार कर रही है, और कुछ नहीं है।